चलो आज मेरे बाकी के पीआर पैकेजेस अनबॉक्स करते हैं। वैसे ये ना सारे मार्च के पीआर थे बट नेवर माइंड। जो ये पहला पीआर खोल रही हूँ वो था फॉरएवर 52 से एंड द पैकेजिंग वाह। अनबॉक्स करते ही मुझे मिला एक बहुत प्यारा सा कार्ड विद दीज 4 डिफरेंट फ्लेवर्ड लिप ऑयल्स। बात करूँ पैकेजिंग का तो मुझे काफ़ी क्यूट लगा एंड ये जो 4 लिप ऑयल्स है ना इनके शेड्स ऑलमोस्ट सेम ही है बट हाँ दे डू हैव डिफरेंट फ्लेवर्स। नेक्स्ट पीआर वाज फ्रॉम हिलरी डोडा एंड आई एम नॉट गोना लाई this stroke cream really works well. Third PR Pond's से था which was a face wash. Coming to one of my most favorite PR Fine Wine Cosmetics. I mean I love brands जो ऐसे notes भेजते हैं, बहुत connected feel होता है and इनका outer detailing, inner detailing, everything is so awesome about this lipstick. Cherry on the top, तीनों ही शेड्स ब्राउन गर्ल फ्रेंडली है तो सोने पे सुहागा। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज दिस ह्यूज पीआर फ्रॉम एल18। इन्होंने इतना सारा सामान भेजा था ना मुझे लिटरली याद भी नहीं है ये क्या क्या था बट हाँ इन्होंने जो फाउंडेशन और बीबी क्रीम भेजा था दैट वाज नॉट माय शेड, काफी अलग था। नेवर माइंड, दिस इज इट फॉर टुडे। मिलते हैं अगली शॉट्स पे।